गुड मॉर्निंग क्लास, लेट अस स्टार्ट विद आर न्यू टॉपिक कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आर सॉल्यूशन। सो कॉन्सेंट्रेशन रेफर्स टू दैट इन आर सॉल्यूशन रिलेटिव प्रपोर्शन ऑफ द सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, मीन्स हाउ मच सॉल्यूट इज प्रेजेंट इन अ गिवन सॉल्यूशन एंड हाउ मच सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट आर रिलेटिवली present in a solution, that is called as concentration. So to understand this meaning in detail, let us discuss what is solute and solvent. So you already know that ki solute is that component of a solution which is present in less amount, and solvent is that component which is present in large amount. For example, salt and water. So if salt is present in less amount, then it will be considered as solute, and water, it's a universal solvent that you already know that ki it can dissolve large number of substances in it. So that is why water is called as universal solvent. So water is present in large amount. If water is present in large amount, then it will be considered as solvent. But on the other hand, you reverse the things. See, if you have taken 1 kilogram of salt and in that you just drop 2-3 drops of water, then opposite will be considered. Then salt will be considered as solvent and water will be considered as solute. So the way you take your solute and solvent decides which is solute and which is solvent. So when they combine together, they will form solution, that you know. So let us now discuss what are concentrated and dilute solutions. If the amount of solute is more in a particular solution, then it will be concentrated, whereas reverse is when amount of solute is less as compared to solvent, then the solution is termed as dilute. So here I am going to show the concentration of some of the substances around us that we use oftenly at our homes. So see, this is a Roux of the bottle with me, and you can easily see that ki on it it's written ki ingredients. Sugar syrup is 87.8%. That means in 100 grams, if I am saying it for 100 grams, or suppose let us say it as 100 grams only. So 100 grams mein kya hai ki 87.8 gram is sugar only. Sugar and this water acidity regulator. Rest of the things are mentioned here. These all herbs and all that, orange juice preservatives, these are in lesser amount. So majority part is comprised by sugar syrup. So this is highly concentrated solution because solute's amount is very high, and you can see the consistency of this sugar syrup. This is very thick, bahut thick hai ye dekho. Flow karne mein bhi isko problem hoti hai because this is thick. So all the squashes and every viscous things like your honey, that are all concentrated solution in which the amount of solute is more. Now let me show you one more thing. This is Kisan Shazwan sauce with me that you use for spicy cuisine. Spicy kuch bhi banana hota hai to usme use karte hain, rich in garlic and all that. So now skip these all culinary skills, kitchen ko apart karo aur iske ingredients dekhte hain. So first ingredient is water and chopped onions. So water and chopped onion are in 11%, means agar main 100 grams ke according isko dekhun to 100 grams mein se 11% jo hai, 11 gram jo hai wo onion aur chopped onion or water hi hai. Rest of the things are mentioned here. So this is how concentration is mentioned sometimes on the packing of whatever food items you bring from the market, and sometimes it is not mentioned. So the amount of percentage in ingredients decides how much a mixture or substance given to you is concentrated or not. Now let us see one more thing. This is Dabur red paste powder with me. See, ये अपनी बहुत बढ़िया कंपनी है. बढ़िया कंपनी किस सेंस में है कि इसने प्रॉपर मेंशन किया है, देखो कि हर 100 ग्राम इज प्रिपेयर्ड फ्रॉम द फॉलोइंग, और प्रॉपर बकायदा मेंशन कर रखा है. कुछ ज्यादा ड्रामे नहीं कर रखे इसने कि परसेंटेज में है या क्या है. बड़ा सीधा सीधा सा इसने जो अपना इंग्रेडिएंट्स का कॉम्पोजिशन है वो बता दिया कि 100 ग्राम में इतना ये सब्सटेंस होगा, इतना ये सब्सटेंस होगा, एंड ऑल दैट इज मेंशन इन ग्राम्स ओनली, नॉट
परसेंटेज, क्योंकि परसेंटेज को हमें फिर ग्राम में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो ये इस तरह से आप कॉम्पोजिशन का जो बाइफर्केशन है, जो डिवीजन है किसी भी एक सब्सटेंस में देख सकते हो। एंड डिपेंडिंग अपॉन द अमाउंट ऑफ सब्सटेंसेज यूज इन दैट प्रॉपर सब्सटेंस, यू कैन आइडेंटिफाई वट इज सोल्यूट एंड वट इज सॉल्वेंट इन दैट। सो By this time you may understand, you should understand that solute more means concentrated solution and solute less means dilute solution. And concentrated solution जो होते हैं वो स्ट्रेंथ उनकी ज़्यादा होती है, ज़्यादा थिक हो सकते हैं, जैसे इनके फॉर्म में आपका जो रूह अफ़ज़ा है या कोई और स्क्वैश है या सॉस है तो वो थिक भी दिख सकते हैं हमें, या हनी है जैसे। और जो दूसरी चीज़ें हैं जैसे केमिकल सब्सटेंसेज हैं, एसिड्स नाम के एक सब्सटेंसेज होते हैं, जैसे आपने स्टमक में एसिडिटी सुना होगा, तो एसिड्स के केसेस में क्या होता है कि उनमें वाटर कम हो जाता है और वो सब्सटेंस ज़्यादा हो जाता है। जैसे अगर मैं सॉल्ट सॉल्यूशन बनाऊँ अगर, तो सॉल्ट सॉल्यूशन में आपको समझ में नहीं आएगा कि सॉल्यूशन गाढ़ा हो रहा है, तो वहाँ पर आपको क्या पता चलता है, आप फील करते हो, जब टेस्ट फील करते हो तो बहुत ज़्यादा आपको सॉल्टी फील होता है। शुगर सिरप में आपको दिख जाएगा कि शुगर थिक होनी शुरू हो जाती है, उसकी चाशनी बननी शुरू हो जाती है। सो दैट्स इट। सो डिपेंडिंग अपॉन द कॉन्सेंट्रेशन कि कितना सॉल्यूट या कितना सॉल्वेंट प्रेजेंट है, वी कैन नाउ आइडेंटिफाई आर सैचुरेटेड, सुपर सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड काइंड ऑफ सॉल्यूशन। सो लेट अस एनालाइज दैट कि व्हाट आर सैचुरेटेड, सुपर सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड सॉल्यूशंस। So, to understand that, I have taken one example, say at 20 degree Celsius, temperature is very important here, at 20 degree Celsius, suppose in 100 grams of water, you can mix 36 gram of NaCl solution. तो 36 ग्राम आपने डिसॉल्व किया 100 ग्राम ऑफ वाटर में टेम्परेचर 20 डिग्री लेकर, स्पेसिफिकली 20 डिग्री पर ही की मैं बात कर रही हूँ। और इस टाइम पर क्या होगा कि जैसे ही आपने 36 ग्राम डिसॉल्व कर दिया, अब वाटर में कुछ और अमाउंट जो सॉल्यूट का है वो डिसॉल्व होना बंद हो जाएगा, मतलब 36 ग्राम के बाद वाटर और सॉल्ट को अपने अंदर डिसॉल्व नहीं होने देगा एट दिस 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। पर अगर मैं इस 100 ग्राम्स ऑफ वाटर में 36 से कम 30 ग्राम डिसॉल्व करूँ तो ऑब्वियसली वो डिसॉल्व हो जाएगा, 36 से ऊपर से 38 डिसॉल्व नहीं होगा। तो ये जो 36 ग्राम का सॉल्यूशन मैंने ऐड करा जिसके बाद कुछ और सॉल्यूट ऐड नहीं हो रहा, तो दिस इज कॉल्ड एज, दिस मिक्सचर ऑफ सॉल्ट एंड वाटर इज नाउ कॉल्ड एज सैचुरेटेड सॉल्यूशन। सो सैचुरेटेड सॉल्यूशन इज दैट इन विच नो मोर अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कैन बी एडेड एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। व्हाई आई एम टॉकिंग अबाउट टेम्परेचर, व्हाई आई एम लेइंग सम स्ट्रेस ऑन टेम्परेचर, बिकॉज सॉल्युबिलिटी या जो डिसॉल्व होने की कैपेबिलिटी है किसी सॉल्यूट की एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट में, वो चेंज हो जाती है विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर। तो यहाँ से अब आप देख सकते हो, एट एनी पर्टिकुलर टेम्परेचर, पर्टिकुलर टेम्परेचर बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, अ सॉल्यूशन दैट हैज डिसॉल्वड एज मच सॉल्यूट एज इट इज कैपेबल ऑफ डिसॉल्विंग इट्स इज सेड टू बी सैचुरेटेड। मतलब वो जितना डिसॉल्व करने की कैपेबिलिटी रखता था उतना अगर उसने सॉल्यूट अपने में डिसॉल्व कर लिया है, देन दैट इज कॉल्ड एज सैचुरेटेड। मोर ओवर देयर इज वन मोर डेफिनेशन फॉर सैचुरेटेड सॉल्यूशन दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू जस्ट नाउ। इन अदर वर्ड्स, व्हेन नो मोर सॉल्यूट कैन बी डिसॉल्वड इन अ सॉल्यूशन एट अ गिवन टेम्परेचर, एक गिवन टेम्परेचर पे, मतलब टेम्परेचर बढ़ाओगे तो येस इट कैन बी डिसॉल्वड बट नॉट एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, सो दैट इज कॉल्ड एज सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब दोबारा से सॉल्ट वाले एग्जाम्पल पे आते हैं हम, कि अगर हम इसकी बात करें कि ये जो था आपका 20 डिग्री सेल्सियस पर, अगर मैं 36 ग्राम से कम डालती हूँ सॉल्यूट को इस 100 ग्राम ऑफ वाटर में, क्योंकि मैंने 36 मैक्सिमम कैपेसिटी थी उससे कम डाला है, सो वो चीज़ क्या हो जाएगी आपकी, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। और अब इसमें मैं 20 डिग्री सेल्सियस की बजाय मैं 30 डिग्री सेल्सियस या 40 डिग्री बना देती हूँ, सो हाउ आई एम गोइंग टू इंक्रीज दिस टेम्परेचर, जस्ट बाय हीटिंग द मिक्सचर। दिस इज द सिंबल ऑफ हीटिंग इन केमिस्ट्री, इन फिजिक्स इट वॉज द सिंबल फॉर चेंज इन एनी फिजिकल क्वांटिटी, इन केमिस्ट्री दिस इज ट्राइंगल। सो दिस ट्राइंगल हैज थ्री डिफरेंट मीनिंग्स टिल डेट यू कैन नो, कि वन इज इन केमिस्ट्री इट इज फॉर हीट, इन फिजिक्स इट इज फॉर चेंज एंड इट मैक्स इट इज ट्राइंगल। तो एक ही चीज के तीन मीनिंग्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर ये 30 और 40 डिग्री पर जब आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो 100 डिग्री का जो सॉरी 100 ग्राम्स का जो सॉल्वेंट है वो 36 ग्राम से ज्यादा भी डिजोल्व कर सकता है। लाइक एट 30 डिग्री
मतलब यहाँ पर वो 35.8 था टू बी वेरी प्रिसाइज, यहाँ पर वो एग्जैक्ट 36 हो गया. हेयर आई हैव रिटन अप्रॉक्सीमेट साइन, दिस इज अप्रॉक्सीमेट साइन मीन्स नियर अबाउट 36, बिकॉज 35.8 हैज बीन राउंडेड ऑफ, उसको राउंड ऑफ कर दिया, कंप्लीट फिगर बना दिया उसको 36. तो 30 डिग्री पर एग्जैक्टली 36 डिजॉल्व हो पाएगा और 40 डिग्री पर एग्जैक्ट 36.3 डिजॉल्व हो पाएगा. तो अभी तुम्हें क्लियर हो गया होगा व्हाट इज सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड या सुपर सैचुरेटेड. लेट मी गिव यू वन मोर एग्जांपल रिलेटेड टू सैचुरेटेड सॉल्यूशन. सपोज यू आर इन अ क्लास, ठीक है, फोर्थ पीरियड इज योर फोर्थ, आफ्टर फोर्थ पीरियड यू हैव रिसेस, बिफोर फोर्थ पीरियड यू आर इन फ्रेश मूड. आपको जितनी हम नॉलेज देंगे, यूजुअली ऐसा होता है, आपको हम जितनी नॉलेज देंगे आप उतनी ग्रेस्प करते जाओगे, आपको भरना, आपको नॉलेज से भरना, फिल करना, ऐड करना आपकी नॉलेज में, दैट इज ईजियर बिफोर फोर्थ पीरियड. फिर आया फोर्थ पीरियड, यू ईट योर लंच, यू समटाइम्स बिकम स्लीपी, थोड़ा सा मूड ऑफ, मतलब मूड चेंज हो जाता है, थोड़ा सा रिलैक्स करने के मूड में हो जाते हैं. मोर ओवर सन कीप्स ऑन इंक्रीजिंग इट्स टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर बढ़ जाता है उस टाइम पर. एंड आफ्टर फोर्थ पीरियड टिल एट्थ पीरियड कुछ भी आपको प्रोवाइड करना, फिफ्थ सिक्स पीरियड में भी यू इजिली ग्रेस्प, बट इन सेवंथ एंड एट्थ पीरियड इट बिकम्स वेरी हार्ड फॉर यू पीपल टू ग्रेस्प और अंडरस्टैंड समथिंग. तो अभी समझ में आ रहा होगा कि मैं इस सिचुएशन को कैसे रिलेट करना चाह रही हूँ फ्रॉम अनसैचुरेटेड, सैचुरेटेड एंड सुपर सैचुरेटेड. बिफोर फोर्थ पीरियड यू पीपल आर अनसैचुरेटेड, आप अनसैचुरेटेड हो, जितनी आपको नॉलेज देनी थी उससे कम नॉलेज अभी हम दे रहे हैं, उससे कम अभी हमने आपको पीरियड्स प्रोवाइड करे हैं. नेक्स्ट आया फोर्थ, रिसेस आई, रिसेस तक आप स्लाइटली सैचुरेट हो गए थे. उसके बाद सेवन्थ एट्थ पीरियड में आप में कैपेबिलिटी बिल्कुल ही कम रह गई और आप क्या हो गए, सुपर सैचुरेटेड. आपको लगने लगा कि नहीं भाई अब तो बहुत ज़्यादा पढ़ लिया हमने, नाउ इट्स गेटिंग मोर देन इनफ. सो एक सॉल्यूशन जिसमें एक गिवन अमाउंट से कम डिजॉल्व किया जाए तो दैट बिकम्स अनसैचुरेटेड, जिसमें उतना ही डिजॉल्व किया जाए जितना वो डिजॉल्व कर सकता है दैट इज सैचुरेटेड, और गिवन अमाउंट से बहुत ज्यादा डिजॉल्व किया जाए या ज्यादा डिजॉल्व किया जाए तो दैट इज सुपर सैचुरेटेड. सो हाउ कैन वी डिफाइन दैट, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशंस आर द सॉल्यूशंस इन विच द लेस अमाउंट ऑफ सॉल्यूट इज डिजॉल्व देन द गिवन लिमिट. सुपर सैचुरेटेड इन मोर द सॉल्यूशन, द काइंड ऑफ सॉल्यूशन इन सॉल्यूशंस इन विच मोर अमाउंट ऑफ सॉल्यूट इज एडेड बियॉन्ड द सैचुरेशन लेवल. सैचुरेशन लेवल के बाद भी आपने सॉल्यूट उसमें ऐड किया हुआ है. सो फ्रॉम हेयर यू कैन चेक आउट द डेफिनेशन फॉर अनसैचुरेटेड एंड सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन लाइक दिस. दिस इज फॉर अनसैचुरेटेड एंड इन दिस ओनली यू कैन मॉडिफाई फॉर द डेफिनेशन ऑफ सुपर सैचुरेटेड. सो लेट अस सी दैट अगेन. इफ द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कंटेन्ड इन अ सॉल्यूशन इज लेस देन द सैचुरेशन लेवल, सो दैट इज अनसैचुरेटेड. एंड लेट अस मॉडिफाई इट फॉर द सैचुरेटेड सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन. इफ द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कंटेन्ड इन अ सॉल्यूशन इज मोर देन, इंस्टेड ऑफ लेस मोर हैज टू बी रिटन देन द सैचुरेशन लेवल, देन इट इज कॉल्ड एज सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन. नाउ हाउ कैन वी मेक अ सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन, बिकॉज आफ्टर सैचुरेशन लेवल हैज बीन रीच्ड एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर इट बिकम्स डिफिकल्ट फॉर अस टू ऐड द सॉल्यूट टू सॉल्वेंट. मतलब एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर हम ऐड नहीं कर सकते सॉल्यूट का अमाउंट एक पर्टिकुलर लिमिट ऑफ सॉल्वेंट में, पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में. तो क्या किया जाए, ऑब्वियसली यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि हमने हीट किया है मिक्सचर को, हमने टेम्परेचर को क्या कर दिया है, इंक्रीज कर दिया है. सो अ सुपर अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन कैन बी मेड सुपर सैचुरेटेड बाय इंक्रीजिंग द टेम्परेचर. टेम्परेचर इंक्रीज कर दो आप, बिकॉज ऑब्वियसली वी आर वॉचिंग दैट कि अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन कैन ऐड मोर अमाउंट ऑफ सॉल्यूट ओनली बाय हीटिंग. तो आपने सॉल्यूट को, आपने सैचुरेटेड सॉल्यूशन को हीट करना शुरू किया ताकि सॉल्युबिलिटी बढ़ जाए, सॉल्यूट का अमाउंट और ज़्यादा हो, जब तक भी आप 36 ग्राम से ज़्यादा का सॉल्यूट डिजॉल्व कर पाओगे. नाउ इफ यू वॉन्ट टू मेक अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन अनसैचुरेटेड, मतलब उसमें और आप सॉल्यूशन ऐड कर दो, तब आपको क्या करना पड़ेगा, अगेन यू हैव टू हीट द मिक्सचर और ऑल्सो यू कैन इंक्रीज द अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट इन इट. आप इंक्रीज कर रहे हो तो उसमें सॉल्युबिलिटी की लिमिट क्या हो रही है, बढ़ रही है. उसमें आप सॉल्यूट ऐड कर सकते हो, आप उसको अनसैचुरेटेड बना रहे हो, उसमें एक और अमाउंट का सॉल्यूट, कुछ और अमाउंट का सॉल्यूट ऐड किया जा सकता है.
तो अनसेचुरेटेड वही तो होते हैं जिसमें आप कुछ और अमाउंट ऐड कर सकते हो, जिसमें आपने मैक्सिमम अमाउंट से अभी कम अमाउंट का सोल्यूट ऐड किया हुआ है। तो आपने अगर हीट कर दिया तो हाँ वो और भी ऐड हो जाएगा। पर सुपर सैचुरेटेड और इस स्टेज में क्या डिफरेंस होता है, सुपर सैचुरेटेड में हीट करने के बाद आप और, अब सुपर सैचुरेशन की स्टेज कब आती है, जब हीट करने के बाद भी अब और डिजोल्व ना हो रहा हो आपका सॉल्यूट। पर अनसैचुरेटेड में ये है कि अभी आप हीट कर रहे हो और सॉल्यूट डिजोल्व होता जा रहा है। जिस स्टेज पर हीटिंग हो रही है और सॉल्यूट डिजोल्व होना बंद हो गया है, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। हीटिंग हो रही है, हीट कर रहे हैं हम, टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, पर फिर भी और सॉल्यूट ऐड नहीं हो पा रहा। लाइक सिचुएशन ऑफ यू पीपल एट 8th पीरियड, कि अब हम आपको पढ़ाए जा रहे हैं एंड स्टिल यू कांट इवन फोकस ऑन एनीथिंग। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो यू आर सुपर सैचुरेटेड विद पढ़ाई, एक आप नहीं पढ़ पा रहे अब और। तो ये अनसैचुरेटेड और सुपर सैचुरेटेड में डिफरेंस है। अनसैचुरेशन के लिए हम दोनों काम कर सकते हैं, सॉल्वेंट भी आप इंक्रीज कर दो तो कैपेसिटी बढ़ जाएगी। सो दिस वॉज ऑल अबाउट अनसैचुरेटेड, सैचुरेटेड एंड सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशंस। सो देयर इज वन मोर एग्जांपल, लेट मी गिव अ फास्ट view of that also. There is another chemical substance called as potassium chloride. This is the chemical formula. Chemical formulas we are going to do in chapter number 3rd very soon. So this is potassium chloride. Potassium is a metal and chlorine is, you know, salt, sodium chloride में जो chlorine होता है वही वाला chlorine है ये। तो at 20 degree C, अगर आप 100 ग्राम को वाटर लेते हो, सॉल्वेंट लेते हो, तो उसमें 34 ग्राम से कम में वो अनसैचुरेटेड चलता है। तो ऑब्वियसली मतलब क्या है, 34 ग्राम अगर हम ऐड करेंगे KCl को 100 ग्राम ऑफ वाटर में, तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। 34 से कम करोगे तो अनसैचुरेटेड रहेगा। 34 के बाद आपको हीट करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि उसकी लिमिट तो इतनी है 20 डिग्री सेल्सियस पे। तो आपने हीट किया, मतलब टेम्परेचर आपने बढ़ाया, 30 और 40 डिग्री करना शुरू कर दिया। तो हीट करने पर सॉल्यूट के ऐड होने की कैपेसिटी बढ़ जाएगी, एंड नाउ यू कैन ऐड 37 ग्राम्स ऑफ दिस सॉल्यूट, एंड ऐड दिस 40 डिग्री सेल्सियस यू कैन ऐड 40 ग्राम ऑफ सॉल्यूट टू मेक द सॉल्यूशन सुपर सैचुरेटेड। व्हाय दिस इज सुपर सैचुरेटेड, बिकॉज वी हैव हीटेड द मिक्सचर, अपने आप से ऐड नहीं हो रहा था, हमने हीट किया। पर इस 30 डिग्री के बाद अगर आप फर्दर और हीट करते हो तभी वो 40 डिग्री होगा, पर एक लिमिट ऐसी आएगी जब ये और डिजोल्व होना बंद हो जाएगा। तो यहाँ तक आपका ये सुपर सैचुरेटेड रहेगा। नेक्स्ट इज डेफिनेशन ऑफ सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी इज द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच इज, सॉल्युबिलिटी एक सब्सटेंस की होती है। फॉर एग्जाम्पल सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्ट, सॉल्युबिलिटी ऑफ KCl, सॉल्युबिलिटी ऑफ शुगर, इज दैट अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, कौन सा सब्सटेंस जिसकी सॉल्युबिलिटी की हम बात कर रहे हैं, विच इज रिक्वायर्ड टू फॉर्म अ सैचुरेटेड सॉल्यूशन इन अ गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट। मीन्स अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि सॉल्ट की सॉल्युबिलिटी कितनी है एट 20 डिग्री सी, दिस इज 36 ग्राम पर 100 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। तो दिस इज द सॉल्युबिलिटी, कि एक मिक्सचर को सैचुरेशन लेवल पर लाने के लिए हाउ मच अमाउंट ऑफ सॉल्यूट इज नीडेड, सो दैट इज कॉल्ड एज सॉल्युबिलिटी। मोर ओवर यू कैन सी इन योर बुक ऑल्सो द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन द सैचुरेटेड सॉल्यूशन, कि सैचुरेटेड सॉल्यूशन को तैयार करने में How much solute you have added at a particular temperature? At this temperature means at a particular temperature. This is called as solubility. So this was all about solubility, saturation, unsaturation, supersaturation point. Next is concentration of a solution. Concentration हमने कर लिया था कि solute कितना present है particular amount of solution के अंदर. So concentration के लिए हम क्या करते हैं, हम एक formula use करते हैं। कॉन्सेंट्रेशन आपको स्ट्रेंथ ऑफ सॉल्यूशन बताता है। लाइक मैंने आपको बताया था कि 86 ग्राम का शुगर सिरप प्रेजेंट है, किसी में 11 ग्राम्स के चॉप्ड अनियंस एंड वाटर प्रेजेंट है, उसकी पेस्ट प्रेजेंट है। तो कॉन्सेंट्रेशन जो आपको वो स्ट्रेंथ बताता है कि कितना एक कॉम्पोनेंट ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है इन अ पर्टिकुलर सब्सटेंस। तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन इज द अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट इन गिवन अमाउंट, मास या वॉल्यूम कुछ भी हो सकता है, अभी हम ये देखते हैं, ऑफ अ सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है, सो दैट इज कॉल्ड एज कॉन्सेंट्रेशन। तो कॉन्सेंट्रेशन के दो फॉर्मूले हैं, मास ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय मास ऑफ सॉल्यूशन एंड मास ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय मास ऑफ सॉल्यूशन। एक और फॉर्मूला होता है वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। लाइक अगर आपने
फॉर एग्जांपल आपने 5 ग्राम सॉल्ट लिया. नाउ लेट्स कम टू एग्जांपल पार्ट. वी वर टॉकिंग अबाउट कॉन्सेंट्रेशन. कॉन्सेंट्रेशन मीन्स हाउ मच ऑफ सॉल्यूट अमाउंट इज प्रेजेंट इन हाउ मच सॉल्यूशन, नॉट सॉल्वेंट. सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में कितना प्रेजेंट है एंड इज टू बी मल्टीप्लाइड विद 100 सो एज टू कैलकुलेट द परसेंटेज ऑफ कॉन्सेंट्रेशन लाइक दैट यू हैव स्टडीड इन और दैट यू हैव ऑब्जर्व्ड इन केस ऑफ सॉस और दैट दंत मंजन एंड ऑल दैट दैट आई हैव शोन यू इन प्रीवियस पार्ट. सो कॉन्सेंट्रेशन परसेंटेज कैन बी ऑफ थ्री टाइप्स, वेट बाय वेट परसेंटेज या मास बाय मास परसेंटेज, वेट बाय वॉल्यूम या फिर मास बाय वॉल्यूम. वेट एंड मास यू कैन कंसिडर दीज टू एज द सेम थिंग्स एंड वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज. बाय मीन्स वॉल्यूम ऑफ अ सब्सटेंस इज टू बी डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन. हेयर ऑल्सो द वेट ऑफ अ सब्सटेंस, सब्सटेंस इज वॉट सॉल्यूट हेयर, द वेट ऑफ अ सॉल्यूट इज डिवाइडेड बाय द वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन एंड हेयर वेट ऑफ सॉल्यूट टू बी डिवाइडेड बाय वेट ऑफ सॉल्यूशन. सो इफ आई राइट वेट बाय वेट, वेट बाय वॉल्यूम एंड वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, सो दीज थ्री थिंग्स आर क्लियरली सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. सो लेट अस डू द फॉर्मूला पार्ट फर्स्ट अलॉन्ग विथ सम एग्जाम्पल. सो वेट बाय वेट मतलब दोनों ही सॉल्यूट का भी और सॉल्यूशन का भी आप दोनों का क्या लोगे, वेट या फिर मास लोगे एंड मल्टीप्लाइड बाय 100 सो एज टू कैलकुलेट द परसेंटेज. तो फॉर एग्जाम्पल मैंने 5 ग्राम सॉल्ट लिया एंड आई हैव डिजॉल्व्ड इट इन अप्रॉक्सीमेटली 80 ग्राम ऑफ वाटर. वाई नॉट 100? ये आपको मैंने पहले भी बताया था बायो वाली वीडियो में भी कि आप डायरेक्टली अगर 100 में 5 डालोगे तो आपका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो डिफरेंट हो जाएगा. मतलब अगर आप 5 ग्राम के सॉल्यूट को 100 ग्राम ऑफ वाटर में डालते हो तो ये आपका 100 नहीं आएगा, 100 ग्राम वाटर नहीं आएगा, ये कितना आ जाएगा, 105 आ जाएगा. पर हम स्टडी किसके विद रिस्पेक्ट कर रहे हैं, 100 के विद रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो स्टैंडर्ड हम 100 लेके चल रहे हैं. तो आप पहले 5 ग्राम को कम अमाउंट में डालो, 100 से कम, 80 में डालो या 90 में डाल लो, फिर उसके बाद आप धीरे धीरे सॉल्यूशन को 100 ग्राम्स तक लेकर आओ. मतलब फिर आप उसमें और ऐड करो ताकि आपका सॉल्यूशन कितना बन जाए, पूरा 100 ग्राम बन जाए इनटू 100. सो ये आपका आ गया 5. इस तरह से जो आपको सॉल्यूशन मिलेगा दैट इज कॉल्ड एज 5% सॉल्यूशन और वेट बाय वेट. लिखा कैसे होता है कंटेनर्स के ऊपर, जैसा मैंने आपको दिखाया था, सॉल्ट सॉल्यूशन 5% वेट बाय वेट, मतलब 5 ग्राम उसमें सॉल्ट है और रेस्ट इज वाटर. नेक्स्ट इज वेट बाय वॉल्यूम. सॉल्यूट का वेट लिया जाएगा और सॉल्वेंट का वॉल्यूम लिया जाएगा. तो ये आपका इस तरह से आ गया 100 ग्राम मतलब 100 ml इज इक्वल टू 100 ग्राम अप्रॉक्सीमेटली. तो 5 ग्राम ऑफ सॉल्ट एंड 100 ml ऑफ वाटर इनटू 100. तो 100 से 100 कैंसिल होके 5% ऑफ सॉल्यूशन, परसेंटेज वही सेम रहेगी बट ये मेंशन हो जाएगा कि किसका वेट लिया और किसका वॉल्यूम लिया. नेक्स्ट इज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम. उसके लिए हमने क्या लिया, दोनों का ही वॉल्यूम ले लिया. फॉर एग्जाम्पल आपका सॉल्यूट भी कोई लिक्विड है, अगर जैसे ऑयल है, एल्कोहल है, विनेगर है, कुछ भी है लिक्विड फॉर्म में, लेमन जूस है, मिल्क है, तो उसकी भी वॉल्यूम चलेगी क्योंकि उसको हम ग्राम्स में नहीं ले रहे. और जो आपका सॉल्यूशन है वो भी अगर लिक्विड है तो उसकी भी वॉल्यूम चलेगी. तो 5 ml ऑफ सपोज ऑयल वी हैव टेकन डिवाइडेड बाय 100 ml ऑफ वाटर. अगेन 5 ml ऑफ ऑयल इज टू बी डिजॉल्व इन समवट लेस अमाउंट ऑफ वाटर एंड देन फाइनली यू कैन एड सम अमाउंट ऑफ वाटर सो एज टू मेक इट द होल सोल्यूशन टू बी 100 ml मल्टीप्लाइड बाय 100. सो यू हैव गॉट 5% ऑफ ऑयल वाटर मिक्सचर एंड वॉल्यूम बाय वॉल्यूम. इससे हमें पता चल जाएगा कि 5 ml तो वॉल्यूम ऑयल की है और 100 ml वाटर का कंटेंट था. सो दिस वॉज ऑल अबाउट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द गिवन इन योर बुक. देर इज वन न्यूमेरिकल गिवन इन योर बुक. एग्जाम्पल 2.1. A solution contains 40 gram of common salt in 320 grams of water. So water is solvent and this is solute. For solution, what we have to do? We have to mix these two things and the total weight or total mass of the mixture, that will be the mass of complete solution. Calculate the concentration. And for concentration, we know that ki mass of solute is to be divided by mass of solution or whatever mass by volume or volume by volume. So here masses are given, so we will be using mass by mass concentration formula. So mass of solute is given to you, mass of solvent is given to you, mass of solution ke liye hum dono ko add kar denge. Solute aur solution ke masses ko humne divide kar diya aur 11.1% aa gaya. Iska matlab hai
11.1 ग्राम सॉल्ट आपका प्रेजेंट है इन 100 ग्राम ऑफ वाटर, ये मतलब है इसका एग्जैक्टली. सस्पेंशन वी हैव डन, कोलॉइडल वी हैव डन, टिंडल इफेक्ट वी हैव डन, एंड आफ्टर दैट यू हैव टू रीड दिस टेबल दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, डिफरेंस बिटवीन सॉल्यूशन सस्पेंशन दैट वी हैव डन. How are sol? Sol is another name for colloids. Mention these. Sol is another name for colloids. Solution and suspension different from each other. This is the difference that I have already told you. Next is to make a saturated solution of 36 gram of sodium chloride and is dissolved in 100 gram of water at 293 Kelvin. Find its concentration. This question is exactly same like this question. So you have to solve it yourself. And let me know if you find any problem solving in that. I'll send you answer, and moreover answers are also there in your notes. Next is separating the components of a mixture. This portion is already deleted from CBSE that I have told you earlier also. These pages again, they are not in your syllabus. Page number 23 and this page number 24 up to these blue patch questions. So physical and chemical changes that you have already done in your junior classes, so that you know that, and you have to read all these things of your own. I'll discuss this later on. Next is these blue batch questions. We will be discussing these questions later on. So now another portion of the chapter which is very important is the pure substances. Students, whatever we were reading till now, till these separation techniques and all that was डिलीटेड एक्चुअली, तो वो सारा पोर्शन मिक्सचर्स, सस्पेंशन, कोलॉइड, जितने भी आपने होमोजीनियस हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स पढ़े, दे वर ऑल इम्प्योर सब्सटेंसेज. वाई दे वर ऑल इम्प्योर? बिकॉज दे आर मिक्सचर्स. उसमें एक टाइप का सब्सटेंस प्रेजेंट नहीं है, इट कंटेन्स टू और मोर काइंड ऑफ सब्सटेंसेज. दैट इज वाई दे आर कंसिडर्ड एज इम्प्योर सब्सटेंसेज और मिक्सचर एज पर केमिस्ट्री. सो Now we are going to study what are pure substances. If they were impure, adulterant भी नहीं है उनमें, सिर्फ दो से ज़्यादा चीज़ें मिक्स हो गई, उसके बेसिस पे अगर हम उन्हें impure बोल रहे हैं, तो इनमें क्या ऐसा स्पेशल है कि जो हम इनको प्योर बोल देते हैं. तो अब हम ये रीड करेंगे. तो प्योर के लिए आप ये वाला पोर्शन भी रीड करके रखना. एलिमेंट्स, एलिमेंट्स को क्लासीफाई करते हैं हम मेटल, नॉन मेटल एंड मेटलॉइड्स में. मेटलॉइड्स I will be discussing this in my upcoming video.